देखो तेरी मोटे Excellent work. भाई उतर भाई गई मेरे को M4 और AK है। बस सीढ़ियों में है। आवाज चेक कर रहा हूँ। अच्छा शांत रहना भी, अभी 1 मिनट शांत तो रह। ऑल डेड। चलो भाई। वो उधर पड़ा ठीक है, है। उधर है, तू ले ले, बता ना। मेरे पे शॉट्स ले रहा है कोई। बच्चे मुझे बता K9 ना। देते फिर। मेरे को K9 दे और M16 ले या AKM ले। रुक जा भाई, मरेगा फिर बोले कर रेव करो। रुक जा थोड़ा सा। चल तुम्हें मार ही दिया। ओ भाई Enemy spotted. For real this time. तुम्हें कोई मार रहा है क्या? सारे बहुत है। मैं मर गया उसकी वजह से। भाई क्या मजाक है ये। कितनी गलत जगह रोकी है भाई, क्या करता बंदा। बहुत गलत जगह गाड़ी रोकी है उसने। मेरे को उठा दे। अरे मेरे को उठा दे, मैं बहुत पीछे हूँ। मेरे को उठा दे। अरे मैं सेफ हूँ। एक अरे बंदा मैं है। सेफ हूँ। हाँ लास्ट किलर बंदा। उठा। जल्दी किलो जल्दी। अभी फाइट में। अभी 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 हरकतें मत करिए, अभी फाइट में। भाई वो भी रैप कर रहा है, वो भी रैप कर रहा है। Okay. पीछा मैं पीछे पीछा आ। पीछा। मैं हील करो पीछे आ कि रेडेक्स। डेक्स सॉरी, रेडेक्स तो कोई और है। मेरी फुल हेल्थ है, मैंने मेडकिट लगा दिया। आ जाओ मेरे को रैप तो दो। आ गए भाई आ गए। अगर मैं मरा ना नेट से या फिर यहाँ से कोई बंदा आया और मैं मरा तो भाई पीछे में M24 वाला बंदा। मैं गया। हमको नहीं मारा, हमको नहीं मारा। मैं यहाँ जा रहा हूँ। Enemies ahead. अच्छी बात है। अच्छा बाइक है वो। अच्छा गया। समझ ब्रो। नाइस। उसके पीछे पत्थर के पीछे आई गेस। यार मेरी 2 किल चली गई। मैं गया। मैं 1 HP हूँ। उसने मुझे कैसे मारा? उनको कंफर्म करेगा। अरे मेरे को हेल्प चाहिए। मेरे को कंफर्म कर रहा है। थैंक्स। थर्ड पार्टी। नॉट गया एक। भाई Enemy हमारा आ रहे। spotted. For real this time. चलो तुम तीनों जाओ मैं दूर हूँ। तुम तीनों जाओ। फ्लैमिंग कर दे। मैं बहुत दूर हूँ तो तुम तीनों जाओ। ऑल राइट, पीछे वाली स्पॉट दे। मैं नहीं हूँ। मैं गया। भाई क्या बचा।